तो हेलो साथियों, जय हिंद। मैं हूं लक्ष्मण सैनी। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल न्यू यूट्यूब क्रिएटर। तो दोस्तों, आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं आईए वैकेंसी यानी सूचना सहायक की वैकेंसी थी साथियों 2024 के अंदर, जो फरवरी में आपके एग्जाम कंडक्ट करवाए गए थे। और दोस्तों, आज हम इस वीडियो में जानने वाले हैं कि जो इसका रिजल्ट है वो कब जारी होने वाला है। वही साथियों, इसी के साथ में जो दोस्तों लास्ट डेट थी इस एग्ज़ाम की, तो उसके अंदर कुछ मिस्टेक हो गई थी। तो साथियों, उस मिस्टेक की वजह से क्या हम इस वैकेंसी को कोर्ट के अंदर जाएगी, या फिर इस भर्ती को रद्द करवाया जाएगा, या फिर इसकी एग्ज़ाम वापस कंडक्ट करवाए जाएंगे। तो संपूर्ण जानकारी जो है वो आपको इस वीडियो में देने वाला हूँ। उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि आप मेरे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले, साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर ले, ताकि जब भी किसी वीडियो को अपलोड करूँ तो उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सके। तो दोस्तों, बिना किसी देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, बात की जाए कि इस वैकेंसी का जो रिजल्ट है वो कब तक जारी कर दिया जाएगा। तो दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि जो पिछली वैकेंसियाँ कंडक्ट करवाई गई थी उसमें यानी शायद उसके अंदर 1.5 से 2 महीने के अंदर आपका रिजल्ट जारी कर दिया जाता था। यानी 45 से 60 दिनों के बीच में आपका रिजल्ट है वो एग्ज़ाम के होने के बाद में रिजल्ट जारी कर दिया जाता है। तो अब दोस्तों, बात की जाए कि जो एग्ज़ाम के अंदर क्या गड़बड़ी हुई, तो साथियों कहीं पे लाइटें चली गई, तो कहीं कीबोर्ड वहाँ पे कि किसी स्क्रीन सही से काम नहीं कर रही, तो किसी का माउस काम नहीं कर रहा, कहीं पे लाइटें चली गई। इसके कारण साथियों कहीं कहीं पे मतलब दूसरे दिन इनके एग्ज़ाम कंडक्ट करवाए गए थे, उसमें साथियों छात्रों को भी काफ़ी दिक्कत का सामना करना पड़ा था। और अब बात की जाए कि इस वैकेंसी को वापस से कंडक्ट करवाई जाएगी कि नहीं, तो दोस्तों अभी वो हम कह नहीं सकते हैं कि वापस कंडक्ट होगी या फिर कोर्ट के अंदर जाएगी, फिर क्या होगा। पर साथियों, जो छात्र एग्ज़ाम दे के आए उनका कहना है कि जो वहाँ पे मिस्टेक ये प्रॉब्लम हुई थी, तो साथियों उनके छात्रों के द्वारा केस दायर किया गया था, और अब उनकी क्या सुनवाई होती है वो साथियों देखने को आपको मिलेगी। यदि आप जानना चाहते हो कि उनके साथ में अभी इस वैकेंसी का क्या हुआ और कैसी जानकारी जो भी है वो मिलना चाहते हैं, तो उसके लिए आपको चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना है, साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर लेना है, ताकि जैसे ही कोई अपडेट आए मैं इस वीडियो पे डालूँ यूट्यूब पे तो उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो अब दोस्तों, बात की जाए तो अभी तक कोई जानकारी नहीं है कि इस भर्ती को कोर्ट के अंदर है या फिर क्या सिस्टम चल रहा है। जैसे ही कोई वैकेंसी के बारे में कोई जानकारी आएगी तो वो मैं सबसे पहले आप तक उपलब्ध करा दूंगा। अब दोस्तों, बात की जाए कि यदि ये वैकेंसी अपनी स्थिर गति से चलती रहेगी तो आपका रिजल्ट कब तक जारी कर दिया जाएगा। तो साथियों, अभी मार्च के अंदर साथियों ये तो लास्ट वीक में या फिर अप्रैल के फर्स्ट वीक में आपका इसका रिजल्ट है वो देखने को मिल सकता है। तो दोस्तों, जो भी जानकारी थी जितनी मेरे पास में उपलब्ध थी वो साथियों मैंने आपको उपलब्ध करवा दी है। और यदि आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले, साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर ले, ताकि जब भी किसी वीडियो को अपलोड करूं तो उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो दोस्तों, आज के वीडियो में बस इतना ही। फिर मिलेंगे इन वीडियो के साथ। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।